दोस्तों, ये हमारा न्यू समर कलेक्शन है। काफ़ी अच्छा और प्रीमियम प्रोडक्ट है। देखिए क्रॉसविंग स्पैन में समर के लिए काफ़ी अच्छा है, काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है, इजी टू वियर। इसमें हमने ईयर मिक्स का सोल यूज़ किया है ग्रे मटेरियल में, तो काफ़ी लो प्राइसेस में निकाला है, तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। इसमें हमने वेलक्रो यूज़ करी है, तो हाईली एडजस्टेबल है। आप किसी भी तरीके के पैर में इसको आराम से बिना दिक्कत के पहन सकते हैं। तो जिन लोगों के पैर में सूजन की दिक्कत या मोटे पैर होते हैं तो उनको भी कोई तकलीफ नहीं होगी। तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट्स हैं। देखिए इसमें काफ़ी सारे मैश में हम पे वेरिएंट्स हैं, आप देख सकते हैं। तो बहुत ही यूनिक और क्लासिक प्रोडक्ट है। हमें आशा है आपको पसंद आएगा। थैंक यू।